हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू कुमकुम किचन्स। आज हम बनाएंगे रिबन पकौड़ा। ये बहुत ही क्रिस्पी होते हैं और आप इसको एक सप्ताह तक स्टोर करके रख सकते हैं। ये एक साउथ इंडियन स्नैक्स है। तो चलिए शुरू करते हैं इसको बनाना। इसके लिए मैंने यहाँ पे एक बड़ा बर्तन लिया है। इसमें एक बाउल मैंने चावल का आटा लिया है, आधा बाउल बेसन डाल देंगे, भुने हुए जीरे का पाउडर डाला है मैंने, 1 चम्मच तिल डालेंगे, 2 चम्मच, 1/4 चम्मच हींग डालेंगे, 1 चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, नमक हम स्वाद अनुसार डालेंगे। इन सभी चीज़ों को मिला लेते हैं। इसमें मैं 1 चम्मच गर्म तेल डालूंगी। यहाँ 1 चम्मच के लगभग मैंने गर्म तेल डाल दिया है। इसे अच्छे से मिला लेंगे। अब हम इसे हाथों से मिलाएंगे और थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए मीडियम सॉफ्ट डो तैयार करेंगे, जैसा कि हम चपाती के लिए बनाते हैं। चलिए, अब मैंने यहाँ पर ये एक प्रेस लिया है। इसको खोलकर इसे मैंने ये वाला सांचा लगाया है, इसको लगा देंगे और हम इसको बंद कर देते हैं। अब हम इसको ऊपर की तरफ से खोलेंगे और इसमें हमें थोड़ा सा ऑयल डालकर फैला लेना है, जिससे कि हमारा डो इसमें चिपकेगा नहीं। इससे बहुत आसानी से हमारे रिबन पकौड़े बनकर तैयार हो जाएंगे, ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगती है। यदि आप इसको लेना चाहते हैं तो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रखा है, आप इसे अमेज़ॉन से ऑर्डर कर सकते हैं। इसे मैंने डाल दिया है। इसे देखिए, इस तरीके से डाल देंगे डो को और बंद कर देंगे। चलिए, अब मैंने यहाँ पर तेल गर्म कर लिया है। इसे इस तरीके से हम डाल देंगे और मीडियम हीट पर हम इसे फ्राई करेंगे। दोनों तरफ से हमें इसे फ्राई करना है अच्छे तरीके से। देखिए, यह बिल्कुल क्रिस्प हो गया है और बहुत ही टेस्टी लगता है। आप इसको स्टोर करके भी रख सकते हैं। इसी तरीके से हम सारे रिबन पकौड़े बना लेंगे। आप इसे जितना लंबा चाहे उतना लंबा बना सकते हैं। यदि आपको मेरी यह रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट्स कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।